यावेळेला एक मोठी बातमी येते श्रीलंका आणि कोलंबोतील स्फोटामध्ये जेडीएसच्या दोन नेत्यांचा मृत्यू झालाय स्फोटानंतर पाच जेडीएस नेते अजूनही बेपत्ता आहेत सुषमा स्वराज यांनी दोघांच्या मृत्यूला दुजोरा दिलाय के जी हनुमंतरायप्पा आणि एस रंगप्पा या दोघा जेडीएस नेत्यांचा मृत्यू झाल्याचं कळतंय कोलंबोतल्या स्फोटामध्ये आणि याला सुषमा स्वराज यांनी सुद्धा दुजोरा दिलाय श्रीलंका आणि कोलंबोतल्या स्फोटामध्ये जेडीएसच्या दोन नेत्यांचा मृत्यू झालाय श्रीलंकेमध्ये काल झालेल्या आठ साखळी बॉम्बस्फोटानंतर संपूर्ण देश हादरला या आत्मघातिकी हल्ल्यामध्ये दोनशे नव्वद जणांचा मृत्यू झाला नेमका दुसऱ्या दिवशी कोलंबो शहरातील परिस्थिती नेमकी कशी आहे कुठे संचारबंदी आहे यासंबंधीचा आढावा घेतलाय आमच्या प्रतिनिधी स्मिता शर्मा यांनी जम्बू के अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट में हम पहुंचे हैं लगभग 24 घंटे होने को चला है जब सिलसिले का तरीके से हुए धमाकों ने श्रीलंका को हिला के रख दिया थर्रा के रख दिया मरने वालों की तादाद 200 के पार जा चुकी है और अभी भी लगातार बढ़ रही है घायलों की संख्या लगभग साढ़े चार सौ तक पहुँच चुकी है तमाम अस्पतालों में जो यहाँ लोग शामिल हैं एयरपोर्ट पर आप देख सकते हैं लंबी लंबी कतारें लगी हैं टैक्सियाँ मिलना मुश्किल हो रहा है क्योंकि सुबह छह बजे तक यहाँ कर्फ्यू के हालात बने थे अब हालांकि पुलिस चीफ ने कहा कि कर्फ्यू को यहां से उठाया जा रहा है और गिरीश हमारे साथ मौजूद हैं जो कर्नाटक से आए हुए हैं इनके एक रिश्तेदार वो जख्मी हुए हैं नेशनल हॉस्पिटल में है जहां गिरीश इस वक्त जा रहे हैं इनसे हम बातचीत करेंगे फिलहाल एयरपोर्ट पे जो सारी दुकानें वगैरह थी वो खाली नजर आ रही थी और जो हम जिस उड़ान से भी आए हैं श्रीलंका एयरलाइंस की उसमें भी पता चला कि बुकिंग्स पहले लगभग सौ फीसदी के बराबर थी लेकिन उसके बाद काफी सारे कैंसिलेशन होने की वजह से विमान खाली नजर आ रहा था कोलम्बो से हल्क पर की अपडेट आगे हम आपको पहुँचाएंगे वीडियो जर्नलिस्ट वीरेंद्र के साथ स्मिता शर्मा टीवी नाइन हा व्हिडिओ तुम्हाला आवडला असेल तर असे आणखी व्हिडिओ पाहण्यासाठी टीव्ही नाईनचं यूट्यूब चॅनल सब्स्क्राइब करा बेल बटन दाबा ताज्या घडामोडींसाठी लॉग ऑन करा टीव्ही नाईन मराठी डॉट कॉम